हेलो फ्रेंड्स, मधुज किचन में आपका स्वागत है। आज मैं इन अमरूदों से आपको पुरानी से पुरानी खांसी का इलाज बताने जा रही हूं, जो कि दादी माँ का हमारा ये नुस्खा है। और कितनी भी पुरानी खांसी हो, यहाँ तक कि 50 साल की पुरानी भी खांसी हो, वो भी बहुत ही जल्दी सही हो जाती है फ्रेंड्स अमरूदों से। वैसे अगर हम कच्चे अमरूद खाते हैं तो हमारी खांसी इससे शुरू हो जाती है, हमें खांसी ये मतलब आने लगती है सर्दियों में। ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान भी करते हैं अगर हम उसको टाइम बाय टाइम खाते हैं तो। फिर यहाँ पर ये हमने 4 अमरूद ले लिए हैं। हमको दवा तो एक ही से बतानी है, लेकिन हमने ये 4 आपको दिखाने के लिए लिए हैं कि हमें किस टाइप का अमरूद चाहिए। हमें ऊपर से इसकी स्किन मतलब ग्रीन ग्रीन ही होनी चाहिए। अगर ज़्यादा पका होगा तो अंदर से वो मतलब कीड़े भी हो सकते हैं। इस तरह से हमें थोड़ा टाइट सा ही अमरूद लेना है, ज़्यादा कच्चा भी नहीं लेना है, बिल्कुल पका भी नहीं लेना है। यहाँ पर हम गैस को ऑन कर देते हैं और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखेंगे। और स्लो गैस पर इसको हम बिल्कुल मतलब एकदम इसकी स्किन बिल्कुल ब्राउन, बिल्कुल काली हो जानी चाहिए, उतना हमें पकाना है। इस तरह से हम पका लेंगे। इसको उलटते पलटते हुए इसको हम पका लेते हैं। और ये अगर हम तेज़ करके पका लेंगे तो ये हमारा ऊपर से तो मतलब काला दिखने लगेगा, लेकिन अंदर से कच्चा ही रह जाएगा, जो हमें फ़ायदा नहीं करेगा। तो फ्रेंड्स, इसे हम पलटाते हुए धीमी गैस पर ही अच्छी तरह से पका लेंगे, इस तरह से। और अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपियाँ या नुस्खे अच्छे लगते हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंडों के साथ में। और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए इस तरह से हम उलटते पलटते हुए इसको हमने बिल्कुल काला करते हुए इसको पका लिया है। ऊपर से आपको दिख रहा होगा कि एकदम जल गया है ये, लेकिन हमें दवा के लिए इसी तरह से अमरूद को करना है, इसी तरह से पका लेना है। क्योंकि अगर हम हल्का सा पकाएंगे तो अंदर से ये कच्चा भी हो सकता है। और इस तरह से ये हमारा पक चुका है। और इसी तरह से एक और हम इसमें पका लेंगे, क्योंकि दवा तो हम एक से ही बता सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर 2 पकाई हैं। और इस तरह से पकाते हुए, और इतना याद रखें कि बिल्कुल हमें ये जो दवा करनी है बिल्कुल गरम गरम में ही करनी है। ये दोनों हमने पका लिया है और हमें ठंडा करके नहीं करना है। इस तरह से अब हम लेंगे एक चाकू से इसके हम 20 से 4 पीस कर लेते हैं। और ये देखिए एकदम बिल्कुल हमारा ये गरम गरम ही है, इसमें देखो एकदम भाप जैसी निकल रही है अभी ये। इस तरह से उसके भी हम पीस कर लेंगे। और इसमें अब हम डालेंगे काला नमक। इसमें काला नमक डाल देते हैं बीच में इनके पीसों में। और इस तरह से इसमें काला नमक डालने के बाद में इसमें हमने 6-7 काली मिर्च भी पीस करके रखी हुई हैं, जो कि काली मिर्च हमारे गले के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस आप अगर ज़्यादा पुरानी खांसी है तो मतलब 1 हफ्ते तक लगातार कर सकते हैं, हफ्ते 10 दिन तक, क्योंकि ये अमरूद सस्ता होता है और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी होता है और सब कोई आसानी से ख़रीद भी सकते हैं। इस तरह से अब इसमें डाल देंगे हम काली मिर्च। और दिन में ये 2 बार तक कर सकते हैं। और इतना याद रखें कि जब भी ये करें तो मतलब खाएं तो इसके बाद आपको पानी नहीं पीना है। तो फ्रेंड्स, ये प्रोसेस आप 1 हफ्ते तक कर सकते हैं और इस यकीन मानिए बिल्कुल 100% है, आपकी खांसी एकदम बहुत ही जल्दी सही हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरा नुस्खा कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।